नमस्ते सबैजनालाई स्वागत छ तपाईहरुलाई मेरो संगीता किचनमा। र आज चाहिँ मैले तपाईहरुलाई ब्रेकफास्टको अब रेसिपी देखाउन आँटेको छु। ब्रेकफास्ट चाहिँ अब झकास छ आज चाहिँ। र आजको ब्रेकफास्ट चाहिँ देखिहाल्नु होला तपाईहरुले। यहाँ हेर्नुस्, यहाँ मैले प्याज काटेर राखेको छु। यो प्याजको उमेको साग, यो साग पनि उयो गरेको छु र 2-3टा हरियो खोर्सानी हो, त्यहाँबाट अन्डा, त्यहाँबाट यो आटा। आजको रेसिपी चाहिँ तपाईहरुले बुझिहाल्नु होला। आज मर्निङको रेसिपी के हो भने चाहिँ गिलो रोटीको अब बिहानको आज ब्रेकफास्टमा चाहिँ म सबैले गिलो रोटी बनाएर खुवाउँछु र गिलो रोटीको रेसिपी चाहिँ म तपाईहरुलाई देखाउँदै छु। आज के ब्रेकफास्ट में हम गिलो रोटी बना के दिखाऊंगा आप लोग को। दिखाऊंगी अब इसमें हम डालेंगे ये कटा हुआ प्याज डालेंगे और ये प्याज का साग और ये हरा मिर्च न डालने से भी होगा, हरा मिर्च। और इसमें हम डालेंगे सोडा से जरूरी है डालने, सोडा डालना पड़ेगा। सोडा न डालने से अच्छा नहीं होगा गिलो रोटी, है ना। और नमक स्वाद अनुसार। कतिवटा रोटी बनाउनुहुन्छ त्यही अनुसारले चाहिँ आटा तपाईले हाल्नु पर्यो। यहाँ कितना रोटी बनाएंगे उसके हिसाब से आप आटा ले सकते हैं ना। ये अच्छे तरह से मिक्स करना पड़ेगा। इसमें हम अंडा भी डालूंगी और हम इसमें डालेंगे पानी। इसमें हम 4 रोटी बनाएंगे। हम 4 आदमी है ना, इसीलिए हम 4 रोटी के लिए ये आटा। मिक्सचर बनाने के बाद 5-10 मिनट ढक के रखेंगे तो रोटी और अच्छा होगा। और देखिए गाइस, हमारा ये न्यू पैन में आज हम बनाएंगे गिलो रोटी। ये न्यू है ना, इसलिए हम धो के लेंगे इसका। हाँ असु, गुड मॉर्निंग डैडी जी। गुड मॉर्निंग, स्वागत है संगीता किचन में। क्या से रहे इतना बॉडी दिखा के? अभी उठाए। लीजिए चिया। नमस्ते सर। नमस्ते। नमस्ते। क्या लेंगे संगीता किचन में सर? क्या बनाएगा हमको दीजिए, हम खाएंगे। आज हम गिलो रोटी बनाएंगे। हाँ मिट्टो आज हाम्रो ताईको चाहिँ ओपनिङ हो है गाइस। 5 मिनट हो गया। तेल हाल्दैछु, कम्ती तेल चाहिँ कम्ती हाल्नुस्। लु म यो चाहिँ एउटा रोटी, फर्स्ट रोटीको लागि यहाँ हाल्दैछु। फर्स्ट डैडी जी के लिए एक ठो बन रहा है डैडी जी। यसलाई गोलो बनाउनु चाहिँ अब तपाईहरुको हातमा छ। यसरी चम्चीको सहायताले चाहिँ यसरी गोलो बनाउनुहोस् हो। इसको गोल बनाइए। यसलाई चाहिँ अब यसरी ढक्नुपर्छ। पहिला हामीले त्यो नढाकिकन गर्दाखेरि नजानेर क्या भित्तातिर टाँसेर पल्टाउनु उयो भएर क्या यसरी ढाक्नु भने चाहिँ माथिको अलिक सुक्खा हुँदो रहेछ। त्यहाँबाट यसरी पल्टाउनु चाहिँ तपाईलाई सुविस्ता हुन्छ। ढकेरै गर्नुस् न। तो गाइस ऐसे ढक के पकाना चाहिए। ढक के पकाएंगे तो अच्छे से पकेगा और आपको पलटने में भी आसानी होगा। और इसको 5 मिनट तक ऐसे ढक के रखिए और थोड़ा टाइम में चेक भी कर सकते हैं कि ऊपर थोड़ा पका या नहीं। पल्टाउनुको लागि रेडी भयो होला। इसको सजिलो हुन्छ हो पल्टाउनुको लागि। देखिए गाइस, इसका कलर बीच यसो गरेर तपाईले पल्टाएपछि चाहिँ यसरी क्या चारैपट्टि यसरी थिचेर उयो गर्नुहोस् हो। इसे दबाइए अच्छे से, हल्का से यसरी दबाओ चारों तरफ। फिर ढक दीजिए। समय के लिए ढक दीजिए। गुड मॉर्निंग आमा। गुड मॉर्निंग, नमस्ते संगीता किचन में स्वागत छ सबैजनालाई। मैले गिलो रोटी खान आएछ संगीता किचनको गिलो रोटी चाख्नुको लागि आएको है। लु हेर्नुस्, एउटा रेडी, यो रेडी भयो। रेडी हो गया। रेडी भएकोलाई यहाँ हो। अब अर्को बनाउनुको लागि फेरि तेल हाल्नुस् कम्ती। अब दूसरा रोटी चाहिँ असुले बनाउँदैछ। दूसरा रोटी यहाँ असु बना रहा है। वाह बेसी हो गया। गोलो पार्न पारे पनि हुन्छ राम्रो, जस्तो सुकै पारे हुन्छ राम्रो देख्छ क्या। इस साला दामी हो आसू का। ये आसू खाएगा। इतना बड़ा
ये असु खाएगा ना? कौन खाएगा ये? डैडी जी खाएगा। लु हेर्नुहोस् हाम्रो गाउँको मौसमको जानकारी आज यस्तो भइरहेको छ। यी पानी पुरा पर्दैछ, छिपछिप छिपछिप। मेरो फुल यस्तो हुँदैछ। योपालि बेगुनिया त्यति खास भएन र बिस्तारै पल्टा आस्ते से। देखे गाइस, असुको हात की गिलो रोटी अच्छा होगा। मेरो भन्दा दामी भयो असुको चाहिँ। पातला भन्छ है? दामी भयो। असु त्यसै त राम्रो पकाउँछ। यो मेरो अब लास्ट रोटी को लागि ये लास्ट हाल्दैछु। ये अभी लास्ट है हमारा, लास्ट वाला रोटी। 10 और 1.5 के लिए बड़ा बड़ा, असु र मेरे लिए छोटा छोटा। इसको ढकना पड़ेगा। तो हेर्नुहोस् है, यो चाहिँ ताईभरिको भएको छ लास्टको चाहिँ। सबसे बड़ा, लास्ट ट्रिप के सबसे बड़ा होगा। तो अभी हमारा ब्रेकफास्ट रेडी हो चुका है। अब हम खाने को बाकी है। आगोमा एउटा कुरा भन्नु बिर्सेछौ, यसलाई चाहिँ हामी गिलो रोटी भन्छौँ हो। कसैले पानी रोटी पनि भन्दो रहेछ। दुध उमाल्के गया। चला गया। ऐसा ही होता है हमेशा। बड़ी बोल रही है कि हम इसको गिल्लो रोटी बोलते हैं और पानी रोटी भी बोलते हैं कोई कोई। हाम्रो फर्स्टमा चाहिँ अब ड्याडीजीलाई, डैडी जी को बड़का वाला ड्याडी जी के लिए लीजिए भाइ साहब। बो भनेको भयो हो। कत्रोवटा रोटी हो? कत्रोवटा रोटी हो? यो बेटा के लिए, ये हमारा बेटा के लिए। धन्यवाद जी। बेटा सुबह सुबह पराठे पराठा सेम भएको छ आज त। तर मेरो गाडीको स्टियरिङ भन्दा अलिकति ठुलो रहेछ। सानो ठुलो होला होइन, यो असु र मेरो लागि चाहिँ छोटा छोटा थाल जत्रो जत्रो रहेछ हामी दुईजना। खाएगा कि नहीं? बात में खाएगा। Cheers। खा के बताओ कैसा लगा? आज दामी भएको छ। अहिलेसम्म नमिठो त केही पनि भएको छैन। रोटी बनाएर दिएको त मिठो त हुन्छ। मैले बनाएको तारिफ गर्नु ल। अच्छा नहीं लगा बोला तो कल से खुद पका के खाना पड़ेगा। नहीं खाने से भी मैं भूख नहीं लगता है। दुकान में क्या क्या खा के बैठते हैं ना। हेर्नुहोस्, असुले चाहिँ स्टाइलिस बनाएर खाँदैछ। काटेर मजाले काटेको हेर्नु न दिदी। थाले काटी पठाउलास् नि फेरि। मामला खाँदै ल। 1 2 3 4 5 स्लाइस। पिज्जा जस्तै बनाएको। बडीले पनि खान्छ यसरी। मेरो पनि पिज्जा जस्तै बनाइदिँदैछ। हैप्पी बर्थडे। सँगै भनेछौ। आज रिलङको बर्थडेमा त ह्याप्पी बर्थडे। हैप्पी बर्थडे रिलङ नानी। हम लोग छुरी से नहीं काटते, हम ऐसे काटते हैं। देखो हाथ से एकदम। लड़का लड़का ही होता है, लड़की लड़की। ड्याडी जीले त फिनिस गर्नु आँटेकै हो। हमारा पास उतना टाइम नहीं ना, जल्दी जल्दी खा के दोकानमा चल्नु परेका। हेर्नुहोस्, हाम्रो ठुलियामा पनि आउनु भएछ। ठुलियामा नमस्ते। ठुलियामा यो बैठे। ठुलियामा इधर। बहुत मीठो भयो कि, तर अझै एउटा दिए त अझै मिठो हुन्छ नि। ए छ ल्याउ मैले ड्याडी Cheers। बसहरा बाँडेर खाने आधी आधी त्यो चाहिँ। आधा आधा मैले छुरीले हाथ से खाइए। ना सेंटर में काटना पड़ेगा। किसी को कम नहीं, कम नहीं, किसी को ज्यादा नहीं। हम किसी से कम किलो रोटी का बंटवारा हो रहा है यहाँ पर। ए हाथ काट्नु भयो ए। तातो आधा आधा 50-50 हेर फेरि। ए हेर भाइ, लक्की चाहिँ खान्छ। देऊ न यो लो मम्मी जी खाइए। गाइस, खायो मैले। हामी चाहिँ खान्छौँ। तपाईँहरूले त अघि खाइसक्नु भयो कि न? कसैले खानु भएको छैन होला है। सेम टाइम त हुँदैन कसैको पनि। देखो गाइस, अभी हम लोगों का ब्रेकफास्ट, एक्चुअली मेरा तो ख़त्म हो गया है ब्रेकफास्ट, और असू और मम्मी का बाकी है, और डैडी जी और हमने पूरा कंप्लीट कर दिया। सेकन्ड ट्रिप पनि सकेको बहुत साराले। सके मेरो तो वो फिनिश्ड हो गया। आज मैं थोड़ा सा लेट उठ गया ना गाइस, देखो आँख में अभी भी नींद बाकी है मेरा। बहुत अच्छा हुआ है, आप लोग भी ट्राई करना घर पे। आप लोग तपाईँहरू पनि ट्राई गर्नुहोस्। गिलो रोटी एकदम राम्रो हुन्छ हो। मीठा लाग्छ हामीलाई त। तपाईँलाई कस्तो लाग्छ है? ये गाइस, अभी हमारा पूरा ख़त्म हो गया लंच, सॉरी ब्रेकफास्ट। मम्मी चाहिँ दोकानमा जानुभयो, मम्मीको कस्टमर आयो दोकानमा। अब हम साफ करेंगे।
साफ सफाई का काम शुरू। गिलो रोटी हो गए ख़त्म। तो गाइस आज ना मेरा तबीयत थोड़ा सा उतना ठीक नहीं है क्योंकि पूरा सर दर्द कर रहा है। गाइस कुछ करने का मन नहीं कर रहा है मतलब। दीदी और रंतोष दाजू क्या कर रहे हैं? दुकान में काम कर रहा हूँ। बिल देखो। बिल देख रहा है। अश्विनी किचन में है। हम आ रहे हैं। तो गाइस देखो बेचारा पुताली, ये हिंदी में तितली बोलते हैं, हम नेपाली में पुताली बोलते हैं ना गाइस। यो पुतालीलाई चाहिँ यस्तो गरेर उता जाऊ भन्नुपर्छ। क्या छु? तितली को नेपाली में पुतली बोलते हैं, बंगाली में पुतलिया। ला को उयो के भन्छ? तितलीलाई नेपालीमा कितली नहीं, तितली चाहिँ के भन्छ? तितली? ए हामी त कितली भन्छ। हैन हो पुतलीलाई पो तितली भन्छ भनेको। ए हैन कितलीलाई चाहिँ के भन्छ अन्त? कन्फ्युज नपार्नु न, अब तितली र कितली पो हाल्छ त्यहाँ। छोड्नु त भयो। ल पुतलीलाई भन्छ इन कितली। करना पड़ेगा असुजी, क्या करना पड़ेगा? संगीता किचन ए हो एंड गर्ने। बंगाली में क्या बोलते हैं बोल तो? प्रजापति बोलता है। प्रजापति। और ये देखो ये दो सेनापति। आजको लागि चाहिँ हामी भिडियो यति नै र म तपाईहरुलाई सरी भन्नु पनि चाहन्छु किनभने हामीले डेली ब्लग्स हाल्नु भ्याएको छौँ न हो। अब अहिले त्यस्तै कतिवटा कामले गर्दा बिजी भएर अब दिन बिराउँदै हाल्दैछौँ र अब कोसिस गर्दैछु डेली हाल्नुको लागि है। त्यसको लागि म सरी भन्छु, डेली हाल्नु भ्याएको छुइनँ र आजको लागि यति नै। फेरि भोलि नयाँ भिडियो लिएर तपाईहरुसँग भेट हुने नै छौँ। त्यति दिनसम्मको लागि बाई बाई। बाई बाई। बाई बाई नेपालको बाई बाई सबैलाई बाई बाई। टाटा, गुड नाइट, लभ यु एभ्रीवन।